गए हैं पेशावर सिटी के अंदर। माशाल्लाह एक वाइफ लगा रहता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सर जी हम पेशावर पहुंच गए हैं, पेशावर सिटी के अंदर। आपको दिखाते हैं पेशावर सिटी की चीज़ें, पेशावर सिटी के पठान, पेशावर चीज़ें के शॉप्स, इनके कल्चर, बिल्डिंग्स और चीज़ें भी बहुत सारी। हमारे साथ बने रहे, आपको यहाँ का कल्चर और माहौल दिखाते हैं। हमने खुद विज़िट नहीं किया, पहली दफ़ा विज़िट कर रहे हैं। पेशावर में हम आए हैं। पेशावर के अंदर माशाल्लाह एक भाईजान मिले ना खान साहब, इनकी सीढ़ी पाई की दुकान है यहाँ पे। हमने इनका तौर तरीका देख के बड़ा दिल खुश हुआ है। इनसे पूछते हैं यहाँ पे क्या क्या निज़ाम करते हैं, किस तरह से बनाते हैं, किस तरह बनाते हैं यहाँ पर। ये इसमें पहला हम जो है ना पांचे डालते हैं और उसके बाद सिर का गोश्त। अच्छा। और उसके ऊपर जो है ना सारे मसाले डाल देते हैं, मसाले घी सब कुछ डालते हैं। अच्छा अच्छा, ये कितने का प्याला देते हैं आप? प्याला 200 रुपये का। अच्छा, इनका रेट भी बहुत मुनासिब है, 200 रुपये का प्याला है। आपको ज़रा थोड़ी सी क्लोज वीडियो भी दिखाते हैं। एक छोटा सा क्लिप बनाते हैं कि हम प्याला बनवा रहे हैं, आपको दिखाते हैं क्या क्या चीज़ें डालते हैं इसमें, किस तरह से ये गोश्त वगैरह भी डालते हैं इसके अंदर इस तरह से। ये देखेंगे बड़े प्यारे अंदाज से शवारमा डलता है। ये देखेंगे बहुत ही टेस्टी, हमने इनका अभी खाते भी हैं। नलियाँ रखी हुई हैं यहाँ से, मतलब नलियाँ देते हैं ये, जिसके अंदर इसकी मिल्क जो होती है, मैरो कहते हैं जिसे इंग्लिश में, वो निकाल के देते हैं।
प्याला मुकम्मल तैयार हो जाता है, बहुत ही बेहतरीन करके। आप जब भी आए इधर ग्रोसरी मार्केट साइड पे है, यहाँ पे आपको चला गया, मैं इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा फिर भी मज़ीद। बहुत ही ये देखेंगे, ये इनकी नरम रोटी है और ये हमारे आगे प्याले का प्याला आ गया है माशाल्लाह, बड़े टेस्टी लग रहा है। खा के देखते हैं कि कैसा है। अच्छा जी, हम ये टेस्ट करने लगे हैं पाए, बड़े मज़े के पाए लग रहे हैं। पाए आपको टेस्ट करके बताते हैं, गोश्त वगैरह डाला हुआ इन्होंने। ये देखें जी, ये गोश्त आ गया, ये ले रहे हैं कि आपको टेस्ट करके जायका इसका बताते हैं। बहुत ही टेस्टी पाए बने हुए हैं। आगे यूँ करो तो बनाई आ जाती है, ऐसे लगे जैसे 10 बंदों से आराम से लड़ सकते हैं। आप जब ये ज़रूर चक्कर लगाएं और टेस्ट कीजिएगा। अच्छा दोस्तों, पेशावर जो है, पेशावर में मार्केट इस तरह से दुकानें बनी हैं छोटी छोटी। ये मार्केट है, यहाँ पे चाय वगैरह की पत्तियों का बहुत ज़्यादा ही काम चलता है। ये देख सकते हैं आप, हर तरफ चाय की पत्ती वगैरह मिलती है। फिर हमने भी चाय की पत्ती लिए यहाँ पे आधा किलो, सुन के यहाँ पे जो मशहूर ये अहमद टी स्टॉल है, अहमद चाय वाला, ठीक है। पत्ती देते हैं, इनकी बहुत मशहूर है, इस तरह से रश लगा रहता है। इनसे हमने चाय की पत्ती ली, हमने कहा हम भी जाके टेस्ट वगैरह करेंगे। अच्छा जी दोस्तों, ये यहाँ पे आए हैं, यहाँ पे इनके कपड़े की मार्केट है बहुत बड़ी। यहाँ पे कल टोटली कपड़ा वगैरह सेल हो रहा होता है। जैकेट्स वगैरह बनी हुई है, आप देख सकते हैं। उसके बाद कपड़ा, टोपियाँ, पठानी कल्चर, बड़ा इन्होंने छोटी छोटी गलियों के अंदर सिस्टम बनाए हुए हैं। हमने सोचा अक्सर ब्लॉगर दिखाते रहे हैं, तो हम आपको ये भी दिखाएंगे अंदर के व्यूज़ भी कैसे हैं। क्योंकि हम अननोन से शहर में जितने हमने कोशिश की आपको कवरेज करके दिखाएंगे। अगर ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शॉपी से पेशावर का 60 किलोमीटर का सफ़र है और इस दौरान में कोई टूल प्लाजा या टूल टैक्स वाला सिस्टम नहीं आता। और माशाल्लाह रोड्स भी अच्छी बनी हुई है, थोड़ी बहुत टूटी हुई है रोडें, बकाए ठीक है। इंशाल्लाह मिलता है अगली वीडियो में। लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।